आज आपके साथ बहुत ही जो है ना वो यूनिक डिज़र्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत मज़े का ये बनता है और हमारे घरों में स्पेशल ये ट्रेडिशनल त्योहारों पर बनाया जाता है। ये वाला मीठा ख़ास तौर पर ईद के मौका पर, शादी ब्याह के मौका पर और हरमुल हराम में, महफ़िल मिलाद और उर्स मुबारक में भी ये वाली जो है मीठे की डिश लाजमी बनाई जाती है। इस डिश को बहुत पसंद किया जाता है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैंने एक कप जो है यानी कि 200 ग्राम चावल को 3 से 4 बार वॉश करके ओवरनाइट के लिए भिगो दिया। उसके बाद पानी को निकाल दिया तो चावल माशाल्लाह से इतने भीगे हुए हैं और सॉफ्ट हो चुके हैं कि इनको मैंने इस तरह से ये देखे हाथों से जब मला है तो ये कितने अच्छे से चूरा हो चुके हैं। तो अब इन तमाम चावल को मैं इसी तरह से हाथों से बारीक सा इनका चूरा तैयार कर लूँगी। तो चावल जो है वो माशाल्लाह से ये देखिए कितने अच्छे से तैयार हो गए हैं। चावल जो है वो अपनी अच्छी क्वालिटी के यूज़ करने हैं। जितना अच्छा हमारा चावल का टेस्ट होगा, हमारी ये जो खीर है वो उतना ही अच्छा बनेगी। सबसे पहले एक कढ़ाई में मैंने दूध को ऐड किया, चूल्हा पर कढ़ाई को रखा और उसमें 2 से 2.5 लीटर दूध का ऐड कर दिया। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे 1 कप के करीब और दूध को जो है ना वो पकते हुए तकरीबन 5 से 6 मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पे और थोड़ा थोड़ा जो है ना वो दूध हमारा बॉयल हो चुका है और यहाँ पे दूध को 3 से 4 बॉयल आ गए हैं। फिर इसमें मैंने जो भीगा हुआ चावल थे वो सारे ऐड कर दिए और अब इसे एक बार मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम को हमने बिल्कुल मीडियम ही रखना है। खीर बनाना ख़ासा मेहनत का काम है, लेकिन इसको बनाने के बाद जो है ना वो खाने का भी उतना ही मज़ा आता है। यहाँ पे जो है ना मैंने 3 से 4 अदद सब्ज़ इलायची को खूब अच्छे से मोटा मोटा पीस लिया, इसे भी डाल दिया खुशबू और टेस्ट के लिए। इसके बिना खीर बनाना नामुमकिन है। ये इसका बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट है और खीर को पकने के लिए एक साइड पे चूल्हा पे रख दिया। यहाँ पे एक पैन में 2 टेबलस्पून देसी घी को गर्म किया और 3 टेबलस्पून जो है ना वो दानादार जो चीनी है उसको डाल दिया। साथ ही में मैंने इसमें एक इलायची को मोटा मोटा कूट के डाल दिया। अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे मेल्ट कर लेंगे। तो जो चीनी है वो अच्छे से पिघलना शुरू हो गई है। ये जो है ना वो वाली ख़ास चीज़ है जो हम बाज़ार से खीर लाते हैं और अपनी सोचते हैं कि ये वाली जो बाज़ार वाली खीर है हम नहीं बना सकते। तो जनाब बाज़ार वाली जो खीर है उसमें यही मेन चीज़ इंग्रेडिएंट डाला होता है जिससे वो खीर बहुत ही मज़े की लगती है और उसका टेस्ट जो है ना वो रबड़ी की तरह आता है। तो इक्वली अब स्पून से इसको हम इस तरह से हिलाते जाएंगे ताकि ये जो हमारा कैरेमल है वो अच्छे से तैयार हो। हमने इस चीनी को जो है बस पिघलाना है, इसको जलाना नहीं, तो इसलिए फ्लेम को बिल्कुल हम लो टू मीडियम रखेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसका सुनहरा सा कलर तैयार हो गया। थोड़ा सा इसे डार्क कलर करेंगे, लाइट ब्राउन सा। तो हल्की सी इसमें जो है ना पीसेस रह गए थे चीनी के, उसको भी मैंने स्पून से खूब अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लिया। तो माशाल्लाह से जो हमारा कैरेमल है वो तैयार है। अब इसे साइड पे रखेंगे। इसमें आप अगर 3 से 4 चम्मच पानी के ऐड कर दें तो इसको जब हम
खीर में ऐड करेंगे तो आसानी से ये मेल्ट हो जाएगा। यहाँ पे हमारी जो खीर है माशाल्लाह से ये देखें वो कितनी अच्छे से पक रही हैं। चावल और दूध खूब अच्छे से पक चुके हैं और चावल देखें कितने ज़्यादा राइज़ हुए हैं। यहाँ पे हमने किसी मशीन का किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना। जब हम खीर को 20 से 25 मिनट के लिए इसी तरह पकाते जाएंगे तो चावल और दूध खूब अच्छे से पक जाएंगे और ये जो चावल है वो बिल्कुल पाउडर की तरह हो जाएंगे दूध में पकते पकते। तो जो बेसिक इसका टेस्ट है ना वो यही है कि चावल और दूध को खूब अच्छे से पकाया जाए। तो माशाल्लाह से ये देखें मज़ीद इसे हमने पका लिया और अब इसमें हम डालेंगे हाफ़ कप चीनी का। चीनी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो चीनी को पिघलाकर कैरमल तैयार किया था वो ऐड कर दिया और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखें मैंने इसमें 4 टेबलस्पून पानी डाल दिया था। तो ये कितनी आसानी से जो है ना वो हमारी खीर में अच्छे से मिक्स हो गया। यहाँ पे काम ख़त्म नहीं होता। अब हमने इस कैरमल और जो हमारी खीर है इसे खूब अच्छे से पकाना है और देखिएगा फिर आहिस्ता आहिस्ता इसका कलर कितना डार्क हो जाएगा। तो माशाल्लाह ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल खीर का लुक। तो मज़ीद इसे और थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे और चम्मच इसमें चलाते जाएंगे ताकि जो हमारी खीर है वो जले नहीं और इसका टेस्ट बिल्कुल अच्छा तैयार हो। यहाँ पे जो है ना वो कटे हुए बादाम ऐड करेंगे, थोड़ा सा इसे मिक्स करेंगे और खुश्क खोपरा और खुश्क मेवा इसमें ऐड करेंगे। आप इसमें जो चाहें जो है ना ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। आप इसे नान के साथ खाएं, पराठा के साथ खाएं इस खीर को, या ठंडा करके सादा खाएं, बहुत ही मज़े की लगती है। तो माशाल्लाह से ये देखें खीर को पकते हुए तकरीबन 30 से 35 मिनट हो गए हैं। तो हमारी जो खीर है वो तैयार है, लेकिन मैं इसे मज़ीद थोड़ी देर के लिए और इस तरह चम्मच चलाते हुए पका लूँगी। इसका ये वाला जो टेक्सचर है बिल्कुल अच्छा है और आप अगर इसको और गाढ़ा बनाना चाहते हैं तो इसको थोड़ी देर के लिए और पका लीजिएगा। ये देखें माशाल्लाह से बबल जो है वो चारों साइड से बनना शुरू हो गए हैं। तो हमारी जो खीर है बहुत ही मज़े की वो तैयार हो गई है रेस्टोरेंट स्टाइल। आप इसे एक बाउल में निकाल लें, थोड़ी देर के लिए ठंडा करें और फिर इसे फ्रिज में ठंडा करें और फिर इसे सर्व करके खाइएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। मेरी वीडियोस को लाइक करें। तो बहुत ही मज़े की जो है ना वो हमारी शाही खीर तैयार है। यहाँ पे मैं फ्लेम को बंद कर दूँगी और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़े की जो है ना वो हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल खीर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। ईद मिलादुन्नबी का मुबारक माह है, तो इस माह में आप इसे बनाएं, इंजॉय करें। यहाँ पे मैं इसे टेस्ट करके दिखाऊंगी। तो माशाल्लाह ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ये ज़्यादा अच्छी बनी है और इसका टेस्ट बहुत ही उम्दा किस्म का तैयार हुआ है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाज़िर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।